मैं सर्वेश गोयल और आज यहाँ पे सेंटर में जो एग्ज़िबिशन लगी हुई है और यहाँ पे काफ़ी पेंटर्स की बड़ी खूबसूरत पेंटिंग्स हैं, बड़े नोन पेंटर आर्टिस्ट हैं जिनकी लगी हुई हैं। बड़े खूबसूरत ढंग से, बड़े इम्प्रेसिव तरीके से यहाँ पे डिस्प्ले किया गया है और यहाँ का पूरा जो एम्बियंस है वो बहुत बेहतर है। लखनऊ में इस तरीके का आपको एग्ज़िबिशन इस एम्बियंस के साथ देखने को नहीं मिलेगी। तो ओवरऑल इस एग्ज़िबिशन में आने का एक अपना एक बड़ा सुखद एक्सपीरियंस है। थैंक यू।